क्या आपको पता है कि एक पुश बटन क्या होता है? चलिए जानते हैं। एक पुश बटन ऐसा कंपोनेंट है जिसे जब हम प्रेस करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो ऑन होता है, और जैसे ही हम उसे छोड़ देते हैं इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो बंद हो जाता है। एक एग्जांपल से समझते हैं। मैं इसमें एक बैटरी, एलईडी और एक पुश बटन यूज़ कर रहा हूँ। जैसे ही मैं पुश बटन को दबाता हूँ एलईडी ऑन हो जाती है, और जैसे ही पुश बटन को रिलीज़ करता हूँ एलईडी ऑफ हो जाती है। अब हम समझते हैं कि पुश बटन में 4 पिन क्यों होते हैं। पुश बटन में जो आमने सामने वाले पिन होते हैं वो हमेशा इंटरनली कनेक्टेड होते हैं, इसलिए जब हम प्रेस करते हैं तब सिर्फ जो पिन्स डायगोनल है और पैरेलल है वो कनेक्ट होते हैं। इसलिए जब भी हमें सर्किट बनाना हो तब हम वायर्स को डायगोनली या पैरेलली कनेक्ट करेंगे।